हेलो फ्रेंड्स, हाउ आर यू। इन आवर लास्ट क्लास वी स्टार्टेड टू डिस्कस अबाउट द कंजर्वेशन ऑफ बायोडाइवर्सिटी एंड वी डिस्कस दैट द बैलेंसिंग एंड प्रॉप फॉर द बैलेंसिंग एंड द प्रॉपर फंक्शनिंग ऑफ द बायोस्फीयर एंड द इकोसिस्टम देयर इज अ नीड ऑफ बायोडाइवर्सिटी, बट ड्यू टू द ह्यूमन एक्टिविटीज द बायोडाइवर्सिटी इज कंटिन्यूसली डिस्ट्रॉइंग और डिक्रीजिंग। एंड देन we started about the efforts which are done and which are doing in the sector of in the part of biodiversity conservation. And as we discussed in the last class that there are three levels of biodiversity conservations, that is international levels, sorry, that is only two levels, that is international levels and national level. And in national level there are again three parts, at the central level, at the state level and the local level. We will discuss in that in the national segment of biodiversity conservation. Okay, and we also discuss about the in some of the international efforts in which we studied that in the 1968 an organization called IUCN, an organization which is called IUCN, which is a part of United Nations, was formed, and this mainly work for the conservation of biodiversity and nature. Okay, and we also discuss about the Red Data Book. We discuss that after the extensive worldwide study of the 4 years about the biodiversity, that means plant and animals, IUCN published a book called Red Data Book. IUCN published a book called Red Data Book. This book enlists the disappearing species, their habitat and their present number. Okay, in the last class we discussed about that. Okay, now in today's class I am starting the classification of organisms by IUCN, and this classification we already studied in the chapter number 12 also. The same classification is again here. So this is a very important question, because this is two topic or this question is it in two chapters. In two chapters, that means there are double chances to the which can that teacher can ask about it. Okay. So again we started. IUCN has divided the organisms of the world into 5 categories. IUCN ने organisms को 5 categories के अंदर divide किया है. Which one? Extinct. Second is endangered. Third is vulnerable. Fourth is rare. Fifth is insufficiently non-species. Okay. Now let me discuss one by one about that. First one is extinct species. First one is extinct species. Okay, species which are no longer found anywhere in the world are called extinct species. वो species जो आज world में कहीं नहीं मिलती, that means वो eliminate हो चुकी है nature में, अब उसका कोई भी living member जिन species का नहीं है उन्हें कहा जाता है that are called extinct species. क्या बोला जाएगा उन्हें? Extinct species. Got it? For example, dodo bird. Second is dinosaurs. Third is rhynia plant, etc. Okay, so that means those species which are not available now, they are not available in the nature, maybe present, they are present in the past, but at present time there is no living member of that species are called extinct species. Got it? Second are endangered species. Second one are endangered species. Species which are on the verge of extinction and if not protected then will extinct soon are called endangered species. Wo species जिनके जो आज वर्ज ऑफ एक्सटिंक्शन यानी कि खत्म होने की कगार पर है, मतलब देर आर वेरी फ्यू मेंबर्स, देर आर ओनली फ्यू मेंबर्स ऑफ दैट. फॉर एग्जाम्पल दैट इज गोडावन बर्ड,
एशियाटिक टाइगर, एशियाटिक लॉयन, वन हॉर्न राइनो, दैट आर वेरी इंडेंजर्ड स्पीसीज बिकॉज द मेंबर्स ऑफ दीज स्पीसीज आर वेरी वेरी रेयर एंड इन लिमिटेड अमाउंट. सो स्पीसीज विच आर ऑन द वर्ज ऑफ एक्सटिंक्शन, वो स्पीसीज जो खत्म होने की कगार पर हैं, एंड इफ नॉट प्रोटेक्टेड देन विल एक्सटिंक्ट सून. और जिन्हें प्रोटेक्ट नहीं किया गया, कंजर्व नहीं किया गया, तो जल्द ही एक्सटिंक्ट हो जाएंगी, दुनिया से, वर्ल्ड से एलिमिनेट हो जाएंगी. दैट आर कॉल्ड इंडेंजर्ड स्पीसीज. गॉट इट? फॉर एग्जाम्पल गोडावन, दैट इज ग्रेट इंडियन बस्टर्ड. वी ऑल्सो डिस्कस अबाउट द गोडावन, दैट इट इज ऑल्सो इट इज द स्टेट बर्ड ऑफ राजस्थान, सो दैट इज इंपॉर्टेंट फॉर अस. सेकेंड इज टाइगर, लिपा, लेपार्ड, सर्पगंधा, एंड अबाउट दैट मोर वी डिस्कस दैट जिंगो बाइलोबा, वन हॉर्न राइनो एटसेट्रा कम्स इन द कैटेगरी ऑफ इंडेंजर्ड स्पीसीज. गॉट इट? थर्ड इज वल्नरेबल स्पीसीज. थर्ड वन इज वल्नरेबल स्पीसीज. ओके? दोज स्पीसीज वोज पॉपुलेशन इज डिक्रीजिंग रैपिडली एंड सून एक्सपेक्टेड टू बिकम एंड एंडेंजर्ड स्पीसीज आर कॉल्ड वल्नरेबल स्पीसीज. वो स्पीसीज जिनकी पॉपुलेशन बहुत तेजी के साथ कम हो रही है, जिनकी पॉपुलेशन बहुत शार्पली डिक्रीज हो रही है, और ये माना जा रहा है, मतलब ये अपन बोल सकते हैं एक थिंकिंग है कि वो जल्द ही इंडेंजर्ड कैटेगरी में आने वाली है. एट प्रेजेंट टाइम दे आर सफिशियंट, बट द पॉपुलेशन ऑफ दैट स्पीसीज इज डिक्रीजिंग सो शार्पली दैट इन फ्यूचर दे विल बिकम्स इंडेंजर्ड, एंड इफ द नॉट इफ दे विल नॉट प्रोटेक्ट इन देन दे कैन ऑल्सो एलिमिनेट फ्रॉम द नेचर. ओके? सो दैट काइंड ऑफ स्पीसीज, वो स्पीसीज जिनकी पॉपुलेशन बहुत तेजी के साथ कम हो रही है और जिनको अगर प्रोटेक्शन नहीं किया गया तो वो जल्दी ही इंडेंजर्ड में आ सकती हैं और एलिमिनेट भी हो सकती हैं, उन्हें बोला जाता है वल्नरेबल स्पीसीज. फॉर एग्जाम्पल याक, नीलगिरी, थार, रेड पांडा, कोबरा, ब्लैक बग एटसेट्रा. तहर, दैट इज तहर. ओके? रेड पांडा, कोबरा, ब्लैक बग एटसेट्रा, दैट्स कम इन द कैटेगरी ऑफ वल्नरेबल स्पीसीज. गॉट इट? फोर्थ वन इज रेयर स्पीसीज. फोर्थ वन इज रेयर स्पीसीज, दोज स्पीसीज विच आर लिमिटेड टू ए पर्टिकुलर जियोग्राफिकल एरिया और वोज नंबर इज वेरी लेस एंड कैन बिकम इंडेंजर्ड इन नियर फ्यूचर आर कॉल्ड रेयर स्पीसीज. वो स्पीसीज जो एक पर्टिकुलर एरिया में ही पाई जाती हैं, वर्ल्ड के पर्टिकुलर जियोग्राफिकल एरिया में लिमिटेड हैं, या जिनके नंबर बहुत ज्यादा कम हैं, वर्ल्ड के पर्टिकुलर एरिया में हैं, लिमिटेड एरिया में अवेलेबल हैं, तो डेफिनेटली उनकी पॉपुलेशन भी बहुत कम होगी. ओके? तो दोज स्पीसीज वो आर लिमिटेड टू ए पर्टिकुलर एरिया, जो एक पर्टिकुलर एरिया में हैं, जियोग्राफिकल कंडीशंस, पर्टिकुलर जियोग्राफिकल कंडीशंस में हैं, जिनकी पॉपुलेशन बहुत कम है, एंड कैन बिकम इंडेंजर्ड इन फ्यूचर, और जिनको नियर फ्यूचर में जो किसमें आ सकती हैं, इंडेंजर्ड कैटेगरी के अंदर आ सकती है, दैट आर कॉल्ड रेयर स्पीसीज. उन्हें क्या बोला जाएगा? रेयर स्पीसीज. गॉट इट? फॉर एग्जाम्पल रेड वुल्फ, हेनियान गिब्बन, जाइंट पांडा, स्नो लेपार्ड एटसेट्रा. स्नो लेपार्ड एटसेट्रा, दीज आर पर्टिकुलर. वन वन मोर एग्जाम्पल इफ यू कंसिडर फॉर द इंडियन, देन नीलगिरी, तहर, दैट ऑल्सो कम्स इन द कैटेगरी, एंड द वन हॉर्न राइनो, दैट इज ऑल्सो. सो दैट आर कम इन द कैटेगरी ऑफ रेयर स्पीसीज. ओके? फोर्थ वन इज इनसफिशियंटली नॉन स्पीसीज. फोर्थ वन इज इनसफिशियंटली नॉन स्पीसीज, यानी कि जिनके बारे में हम इतना ज्यादा डिटेल हमारे पास अवेलेबल नहीं है. दोज स्पीसीज अबाउट विच सफिशियंट इंफॉर्मेशन, दोज स्पीसीज अबाउट विच sufficient information are not known, hence
दे कैन नॉट बी कैप्ट इन ए पर्टिकुलर कैटेगरी आर कॉल्ड इनसफिशियंटली नॉन स्पीसीज. वो स्पीसीज जिनके बारे में हमें पर्टिकुलरली, जिनके बारे में हमें बहुत ज़्यादा जानकारी नहीं है. यहाँ पर पर्टिकुलरली इंफॉर्मेशन का मतलब यहाँ पर उनकी पॉपुलेशन डिस्ट्रीब्यूशन से है. यहाँ पे मतलब किससे? पॉपुलेशन एंड देयर डिस्ट्रीब्यूशन. तो जिनके बारे में हमें पर्टिकुलरली पॉपुलेशन और डिस्ट्रीब्यूशन के बारे में हमें जानकारी नहीं है, इसलिए जिसको हम किसी भी कैटेगरी जो ऊपर जो फोर अपन ने डिस्कस की है उनमें से किसी भी कैटेगरी में अपन उसको प्लेस नहीं कर पाए हैं, दैट कम इन द कैटेगरी ऑफ इनसफिशियंटली नॉन स्पीसीज. सो दैट वॉज द क्लासिफिकेशन ऑफ ऑर्गेनिजम्स बाय IUCN इन द रेड डाटा बुक. दैट वॉज द फर्स्ट इंटरनेशनल स्टेप अबाउट द कंजर्वेशन. बिकॉज द स्पीसीज विच कम्स इन द कैटेगरी ऑफ इंडेंजर्ड, वल्नरेबल और रेयर, देन द गवर्नमेंट्स आर नाउ फोर्स्ड टू प्रोटेक्ट देम. सो दैट वॉज ए फर्स्ट स्टेप अबाउट द बायोडाइवर्सिटी कंजर्वेशन एट इंटरनेशनल लेवल. ओके, सेकेंड वन वॉज अबाउट द CITES. अबाउट द CITES, नाउ लेट वी डिस्कस व्हाट इज CITES. इन द ईयर 1973 ऑर्गेनाइज्ड ए कन्वेंशन कॉल्ड कन्वेंशन ऑन इंटरनेशनल ट्रेड इन इंडेंजर्ड स्पीसीज. 1973 के अंदर IUCN ने एक कन्वेंशन, कन्वेंशन को सिंपल लैंग्वेज में अपन बोल सकते हैं सम्मेलन, जो वर्ल्ड वाइड जो कंट्रीज हैं उनकी मीटिंग, किसी इंटरनेशनल मैटर के ऊपर जो कंट्रीज की जो मीटिंग होती है उसके लिए वर्ड काम में लेते हैं अपन कन्वेंशन. 1973 ने IUCN ने कन्वेंशन ऑर्गेनाइज किया था जिसका नाम था कन्वेंशन ऑन इंटरनेशनल ट्रेड, कन्वेंशन ऑन इंटरनेशनल ट्रेड इन इंडेंजर्ड स्पीसीज, देन CITES. मतलब इंटरनेशनल लेवल पर जो इंडेंजर्ड स्पीसीज का जो ट्रेड है यानी कि जो बिजनेस होता है उसके लिए ये कन्वेंशन यहाँ पर इस्टेब्लिश हुआ था, ये कन्वेंशन हुआ था. इन विच वेरियस कंट्रीज एग्रीड टू कंट्रोल द इंटरनेशनल ट्रेड ऑफ इंडेंजर्ड स्पीसीज. इस कन्वेंशन में जो डिफरेंट कंट्रीज जो जिन्होंने इसमें पार्टिसिपेट किया था, जो जिन कंट्रीज ने इसमें पार्टिसिपेट किया था, दे वर एग्रीड, वो इस चीज पर एग्री हुई थी या उनके बीच में एक एग्रीमेंट बना था कि जो इंटरनेशनल ट्रेडिंग है इंडेंजर्ड स्पीसीज को उसको कंट्रोल किया जाना चाहिए. या अपन बोल सकते हैं उन्होंने उसके जो इंटरनेशनल जो ट्रेडिंग है इंडेंजर्ड स्पीसीज को उसको कंट्रोल करने के लिए अपना एक तरीके से यस किया था उन्होंने. दैट मीन्स दे एग्रीड टू कंट्रोल, वो एग्री हुए थे उस चीज को कंट्रोल करने के पर्पज से. गॉट इट? तो दैट इज CITES विच वॉज द वन मोर एफर्ट ऑफ बायोडाइवर्सिटी कंजर्वेशन एट इंटरनेशनल लेवल. ओके, द थर्ड विच अकॉर्डिंग टू आवर सिलेबस दैट इज द थर्ड, दैट इज CBD, कन्वेंशन ऑन बायोडाइवर्सिटी. ड्यूरिंग द अर्थ कन्वेंशन रिया डी जेनेरो इन 1992 ब्राजील, दैट वॉज इन ब्राजील. ओके, ड्यूरिंग द अर्थ कन्वेंशन रिया डी जेनेरो ब्राजील इन 1992 द बायोडाइवर्सिटी ट्रीटी, द बायोडाइवर्सिटी ट्रीटी विच इज कॉल्ड CBD, दैट इज CBD कन्वेंशन ऑन बायोडाइवर्सिटी, कन्वेंशन ऑन बायोडाइवर्सिटी. Got it? So that is the full form of CBD. Came into existence and it has been accepted by 193 countries. Rio de Janeiro के अंदर जो अर्थ कन्वेंशन हुआ था, अगर मैं थोड़ा सा इसकी हिस्टोरिकल पार्ट ऑफ व्यू से अपन बात करें तो 1992 के अंदर जो Rio de Janeiro के अंदर जो अर्थ कन्वेंशन हुआ था एनवायरमेंट से रिलेटेड अभी तक का सबसे बड़ा वो कन्वेंशन है.
जिसमें वर्ल्ड की जो क्लाइमेटिक जो चेंजेस हो रहे हैं, डिफरेंट काइंड ऑफ पॉल्यूशंस, एनवायरमेंटल प्रॉब्लम्स, उनको कंसिडर करने के लिए एक बहुत लॉन्ग मीटिंग वहाँ पर हुई थी। उसके बाद पेरिस कन्वेंशन आते हैं। तो ये कुछ गिने चुने कन्वेंशंस हैं जो कि सीरियसली इन्होंने बायोडाइवर्सिटी कंजर्वेशन, नेचर कंजर्वेशन, क्लाइमेट चेंज, इन सेक्टर्स में पर्टिकुलरली उन्होंने वर्क किया था। गॉट इट? तो इस अर्थ कन्वेंशन के दौरान सीबीडी जो ट्रीटी है बायोडाइवर्सिटी की, वो एग्जिस्टेंस में आई, जिसको अभी तक वर्ल्ड के 193 कंट्रीज उसको एक्सेप्ट कर चुकी हैं। हाउ मच? 193 कंट्रीज जो आईयू जो यूनाइटेड नेशन से बिलोंग्ड हैं, जिनको रिकमेंडेशन दे रखा है यूसीएन ने, सॉरी यूनाइटेड नेशन ने, उन सभी ने इस ट्रीटी को एक्सेप्ट किया है। बाय दिस ट्रीटी ऑल द नेशन एक्सप्रेस्ड देयर कमिटमेंट टू प्रोटेक्ट द बायोडाइवर्सिटी। इस ट्रीटी में जितने भी नेशंस हैं, जो 193 कंट्रीज हैं, उन्होंने बायोडाइवर्सिटी कंजर्वेशन में अपना कमिटमेंट शो किया था। अपना कमिटमेंट यानी कि एक तरीके से अपन बोल सकते हैं, एक पॉजिटिव अप्रोच उन्होंने उस चीज के लिए शो की। यस, वी विल डू एट आवर नेशनल लेवल एंड ऑल्सो स्टेट और लोकल लेवल्स अबाउट द बायोडाइवर्सिटी कंजर्वेशन। गॉट इट? क्लियर? नाउ That is the international efforts. So if the questions comes that write the international efforts, then you have to start from the IUCN, when it is constructed, what is the role of, and then Red Data Book, the classification of organisms, then about the CITS, and then we have to write about the CBD. That is the international efforts of biodiversity conservation according to our syllabus. Because there is no limit of the description, because there are numerous agreements between the countries between the countries and at the international levels united by the United Nations, and which enforcement are going in the worldwide about the biodiversity conservation. But as per our syllabus, we have to mention about these three: IUCN, IUCN plus Red Data Book, that is first, second is CITS, and third one is CBD. Okay, now let me move to the national efforts of biodiversity conservation. Ab biodiversity conservation ke national efforts ko apan consider karte hain. Got it? The central government made Biodiversity Act 2002. This is the act according to which the biodiversity conservation takes place in India. So you have to memorize this act, that is Biodiversity Act 2002. India के अंदर जो बायोडाइवर्सिटी के लिए कंजर्वेशन के लिए जो एक्ट जो मेन जो बना हुआ है वो कौन सा है? बायोडाइवर्सिटी एक्ट 2002. टू शो द कमिटमेंट टूवर्ड द इंटरनेशनल ट्रीटी ऑन बायोडाइवर्सिटी, दैट इज सीबीडी। सेंट्रल गवर्नमेंट ने 2002 के अंदर बायोडाइवर्सिटी एक्ट बनाया ताकि वो जो इंटरनेशनल ट्रीटी है बायोडाइवर्सिटी की सीबीडी, उसकी तरफ वो अपना कमिटमेंट शो कर सकी, क्योंकि वहां पर सभी कंट्रीज ने अपना अपना कमिटमेंट शो किया था कि यस वी विल स्टार्ट द कंजर्वेशन ऑफ बायोडाइवर्सिटी एंड फॉर द दे ऑल द कंट्रीज मेक देयर ओन रूल्स एंड रेगुलेशंस एज पर देयर रिक्वायरमेंट्स। सिमिलरली इंडिया ऑल्सो मेक ए लॉ दैट इज एक्ट अबाउट द बायोडाइवर्सिटी कंजर्वेशन विच इज कॉल्ड बायोडाइवर्सिटी एक्ट 2002. गॉट इट? This act has three main objectives. इस act के तीन main objectives हैं। First, protection of biodiversity. Biodiversity को protect करना। Second, sustainable use of biodiversity. That means biodiversity का इस तरीके से use ताकि वो long duration तक हमें available रहे। और कोई भी चीज available long duration रहती है, use plus उसका conservation, that is called sustainable. So that is sustainable use of biodiversity. Third one is equal distribution of benefits of biodiversity, equal distribution of benefits of biodiversity or biological resources of the country. जो biological resources हैं या जो biodiversity के जो benefits हैं,
दैट मीन्स फूड, मेडिसिंस, वुड, नेचुरल रिसोर्सेज. ओके, इट्स नॉट द नेचुरल रिसोर्सेज, वुड दैट इज ए सॉरी द मिनरल्स दैट इज नॉट ए नॉन दैट इज ए नॉन लिविंग थिंग्स. द बायोडाइवर्सिटी प्रोडक्ट्स दैट इज फूड, मेडिसिंस एंड डिफरेंट काइंड ऑफ अदर प्लांट एंड एनिमल प्रोडक्ट्स विल डिस्ट्रीब्यूट इक्वली. दैट मीन्स इज नॉट हियर दे आर कंसिडरिंग दैट द प्रॉफिट्स और बेनिफिट्स ऑफ द बायोडाइवर्सिटी शुड बी अवेलेबल फॉर ऑल द नीडी पीपल्स. गॉट इट? मतलब बायोडाइवर्सिटी का इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन, बायोलॉजिकल रिसोर्सेज का इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन, ताकि सभी लोगों को वो अवेलेबल रहे कंट्री में. देयर इज ए प्रोविजन ऑफ द थ्री टेयर और थ्री लेवल ऑर्गेनाइजेशन इन बायोडाइवर्सिटी एक्ट 2002. बायोडाइवर्सिटी एक्ट 2002 के अंदर थ्री टीयर या थ्री लेवल्स ऑर्गेनाइजेशन की कंसिडरेशन की बात की गई है, नेशनल लेवल पर, स्टेट लेवल पर और लोकल डिस्ट्रिक्ट या लोकल लेवल पर. नेशनल लेवल पर बनाने की बात है नेशनल बायोडाइवर्सिटी अथॉरिटी दैट इज NBA. NBA दैट इज फुल फॉर्म इज नेशनल बायोडाइवर्सिटी अथॉरिटी. ओके, सेकेंड एट स्टेट लेवल दैट इज बायोडाइवर्सिटी बोर्ड्स एंड एट लोकल लेवल दैट इज बायोडाइवर्सिटी मैनेजमेंट कमिटीज. सो दीज आर द थ्री लेयर्स ऑर्गेनाइज दैट इज द थ्री लेयर्स और थ्री लेवल्स और थ्री टायर्स टीयर्स ऑर्गेनाइजेशन ऑफ बायोडाइवर्सिटी एक्ट और वी कैन से द बायोडाइवर्सिटी वर्किंग ऑफ इंडिया, कंजर्वेशन वर्किंग ऑफ इंडिया. ओके, नाउ वन मोर इंटरनेशनल एफर्ट अबाउट द बायोडाइवर्सिटी दैट इज नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल NGT. दैट इज द NGT. ओके, नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल और NGT हैज बीन फॉर्म्ड ऑन 2 June 2010 with an objective to bring the laws of environment, forest, water, air and biodiversity into the same lap. National Green Tribunal 2 June 2010 ko form hua tha, bana tha ek objective, ek vichar ya ek uddeshya ke taur, uddeshya ke liye, jisme jitne bhi laws hain jo environment se, फॉरेस्ट से, वाटर, एयर और बायोडायवर्सिटी से जुड़े हुए हों, उन सभी को एक साथ लाया जा सके या एक ही दायरे में उनको लाया जा सके. दे कम्स टुगेदर. गॉट इट? नाउ द अपील अंडर दीज लॉज दैट मीन्स द लॉज रिलेटेड विद द एनवायरमेंट, लॉज रिलेटेड विद द फॉरेस्ट, वाटर, एयर, बायोडायवर्सिटी, ऑल ऑफ दीज अंडर दीज लॉज आर फिल्ड इन NGT बट नॉट इन द हाई कोर्ट. So that the disputes related to these matter can resolve much faster. आज के time पर जो ऊपर अपन ने जो जो बात की environment, forest, water, air और biodiversity उनसे जुड़े हुए जो laws हैं उनके against कोई भी appeal करनी हो कि कहीं पर governments ने या जो किसी organization ने biodiversity conservation का या forest conservation, water, environment pollution इनसे जुड़े हुए किसी भी laws को अगर उन्होंने फॉलो नहीं किया है, उसको ब्रेकअप किया है और उस पर लीगल एक्शन की रिक्वायरमेंट है, तो वो सभी उसके लिए जो अपील की जाती है वो NGT में होती है, ना कि हाई कोर्ट में. पहले के टाइम पर जब ये NGT नहीं बना था तब ये केसेस जो थे वो हाई कोर्ट डील करता था, लेकिन अब उन केसेस को कौन डील करता है? NGT. कौन करेगा? NGT. ताकि ऐसे डिस्प्यूट्स को मच फास्टर, ज्यादा स्पीड के साथ उन मैटर्स को रिजॉल्व किया जा सके, सॉल्व कर सके, जो भी ये जो डिस्प्यूट्स हैं उनका रिजॉल्व जो है वो फास्ट स्पीड के साथ हो सके. और ये ऑर्गेनाइजेशन जो NGT, ये पर्टिकुलरली बायोडायवर्सिटी या जो एनवायरमेंट या फॉरेस्ट वाटर इन्हीं से रिलेटेड मैटर्स को कंसिडर करता है. ये बनाया ही इन्हीं मैटर्स के कंसिडरेशन के लिए है. Got it? Understand? तो इसमें कोई फैमिली डिस्प्यूट्स या कोई प्रॉपर्टी डिस्प्यूट्स वगैरह नहीं जाते. इसमें पर्टिकुलरली एनवायरमेंट, बायोडाइवर्सिटी, फॉरेस्ट या फॉरेस्ट नेचुरल रिसोर्सेज जो वाटर एयर है उनसे रिलेटेड मैटर्स जाते. और उन केसेस के अगेंस्ट जो NGT है
या ये गवर्नमेंट्स या जो ऑर्गेनाइजेशन जिन्होंने उन लॉज को फॉलो नहीं किया उनके अगेंस्ट लीगल एक्शंस लेता है, जिसमें उन पर कोई पर्टिकुलर फाइन या पर्टिकुलर कोई प्रिजर्मेंट वगैरह की प्रोसीजर्स वहां पर फॉलो होती है। राइट, द हेड क्वार्टर ऑफ एनजीटी इज इन भोपाल, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। वेयर इज द हेड क्वार्टर ऑफ एनजीटी? दैट इज इन भोपाल। भोपाल के अंदर नेशनल लेवल का एनजीटी का हेडक्वार्टर बना हुआ, बाकी स्टेट लेवल्स पर अपने अपने ऑर्गेनाइजेशन है। ओके, नाउ द लास्ट टॉपिक ऑफ द चैप्टर इज टाइप्स ऑफ बायोडाइवर्सिटी कंजर्वेशन। गॉट इट? द कंजर्वेशन ऑफ बायोडाइवर्सिटी मीन्स दोज एफर्ट्स विच आर मेड टू प्रोटेक्ट द जीन्स स्पीसीज हैबिटेट एंड इकोसिस्टम। बायोडाइवर्सिटी कंजर्वेशन का मतलब उन एफर्ट से है जिनसे किसी जीव किसी भी पर्टिकुलर स्पीसीज के जीन्स को या जो उसके जो स्पीसीज हैं उसको या उनके हैबिटेट को या इकोसिस्टम को प्रोटेक्ट किया जाए, उनका प्रोटेक्शन हो, तो इसके लिए वर्ड काम में लिया जाता है कंजर्वेशन ऑफ बायोडाइवर्सिटी। सिंपल मीन्स में देर आर टू वेज टाइप्स ऑफ बायोडाइवर्सिटी कंजर्वेशन। बायोडाइवर्सिटी कंजर्वेशन के टू लेवल्स हैं या टू टाइप्स में ये किया जाता है। फर्स्ट वन इज इन सिटू कंडीशंस, पर्टिकुलरली इसको कई बार लोग इन सिटू भी बोलते हैं, कई बार इसको सिचुएशन से बना हुआ है ये, दैट इज सिचुएशन, तो वहां से वर्ड बना हुआ है, तो दैट इज सिटू या सिचू भी बोलते हैं इसको। ओके, तो इन सिटू कंजर्वेशन, इन सिटू कंजर्वेशन में एक सिंपल वर्ड में बोलूं तो जो एंडेंजर्ड स्पीसीज जहां है यानी कि जिस नेचुरल हैबिटेट में है उसे वहीं पर प्रोटेक्ट किया जाएगा। मतलब फॉरेस्ट जो जिस पर्टिकुलर एरियाज में है वहीं पर उसको कंजर्वेशन किया जाता है। हाँ, मेंटेन ह्यूमंस के द्वारा रखा जाएगा, मेंटेनेंस जो वर्किंग है वो तो ह्यूमंस की होगी, लेकिन कंजर्वेशन कहाँ पे होगा? नेचुरल हैबिटेट में। ओके, द कंजर्वेशन ऑफ ऑर्गेनिजम्स इन देयर नेचुरल हैबिटेट विच इज मेंटेन्ड बाय ह्यूमंस इज कॉल्ड इन सिटू कंजर्वेशन। वो कंजर्वेशन जिसमें ऑर्गेनिजम्स को उनके नेचुरल हैबिटेट में ही मेंटेन नेचुरल हैबिटेट में ही कंजर्व किया जाता है और वो मैनेज कौन करता है? ह्यूमंस, उसे बोला जाता है इन सिटू कंजर्वेशन। द फेवरेबल कंडीशन एंड द सेफ्टी आर प्रोवाइडेड टू इंडेंजर्ड स्पीसीज इन देयर ऑन नेचुरल हैबिटेट। इस टाइप की कंजर्वेशन में जो फेवरेबल कंडीशंस हैं उनके सर्वाइवल की, उनके रिप्रोडक्शन की, उनके सेफ्टी के जो कंडीशंस हैं वो उनको उनके नेचुरल हैबिटेट में ही प्रोवाइड की जाती है। गॉट इट? फॉर दिस बायोस्फीयर्स, नेशनल पार्क्स, सेंचुरीज एंड कंजर्वेशन रिजर्व्स आर मेड और स्टेब्लिश्ड। इसके लिए या इन सिटू कंजर्वेशन में बायोस्फीयर्स, नेशनल पार्क्स या सेंचुरीज या जो कंजर्वेशन रिजर्व्स हैं वो बनाए जाते हैं, वो बनाए गए हैं। एट प्रेजेंट 14 बायोस्फीयर्स, 99 नेशनल पार्क्स, 523 वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज एंड 47 प्रोटेक्टेड एरियाज, एंड 47 प्रोटेक्टेड एरियाज हैज बीन फॉर्मड इन इंडिया। इतने ये प्रोटेक्टिव ये बायोडाइवर्सिटी कंजर्वेशन की स्ट्रक्चर्स इंडिया में बनाई जा चुकी हैं। गॉट इट? दीज प्रोटेक्टिव एरियाज कवर 1,50,745 स्क्वायर किलोमीटर एरिया ऑफ कंट्री। ये जो बायोडाइवर्सिटी कंजर्वेशन के लिए बनाई गई स्ट्रक्चर्स हैं ये इतनी स्ट्रक्चर्स को कवर अप करती हैं जो कि इंडिया की टोटल जियोग्राफिकल लैंड का कितना है? 4.83%। ओके, तो ये था, दैट इज फर्स्ट वन, दैट इज बायोडाइवर्सिटी कंजर्वेशन बाय इन सिटू। सेकेंड इज एक्स सिटू। अगर कोई पर्टिकुलर स्पीसीज उसका नेचुरल कंडीशन में जिस पर्टिकुलर कंडीशंस में पाई जाती हैं उसमें उसका कंजर्वेशन पॉसिबल ना हो, उस नेचुरल कंडीशन में अगर उसका कंजर्वेशन पॉसिबल नहीं है तो फिर उसे आर्टिफिशियल कंडीशंस में उसको कंजर्व किया जाता है। फॉर एग्जाम्पल, एक पर्टिकुलर स्पीसीज है उसके फ्यू मेंबर्स ही बचे हैं, 10 to 15 मेंबर्स, तो उनको वाइल्ड कंडीशंस में छोड़ना बहुत रिस्की है। मे बी पॉसिबल कोई उनको प्रेडिटर खा जाए, मे बी पॉसिबल किसी डिजीज से उनकी डेथ हो जाए, मे बी पॉसिबल कोई नेचुरल क्लाइमिटीज, कोई भी नेचुरल डिजास्टर उनके साथ हो सकता है,
रेन वाटर फ्लड ड्रॉट, तो उस कंडीशन में वो एलिमिनेट हो सकते हैं। तो बहुत लिमिटेड रिसोर्स वो अवेलेबल हो हैं, इसलिए उनको आर्टिफिशियल कंडीशंस में, जहाँ पर उनको पर्टिकुलरली कंट्रोल्ड सिचुएशंस में उनको रखा जाता है, ताकि उनकी पॉपुलेशन बढ़ सके प्लस वो प्रोटेक्ट रह सके। तो इन दिस टाइप ऑफ बायोडाइवर्सिटी कंजर्वेशन मेथड द इंडेंजर्ड प्लांट एंड एनिमल्स आर प्रोटेक्टेड इन आर्टिफिशियल हैबिटेट। तो उनको आर्टिफिशियल हैबिटेट्स में उनको कंजर्व किया जाता है। Got it? For the protection of the plant species, botanical gardens, seed bank, seed banks का मतलब जहां पर particular species के seeds को store रखा जाता है, tissue culture laboratories, particularly plant की किसी tissue से पूरा plant develop करना, etc. has been established, ये बनाई गई हैं plants के ex-situ conservation के लिए, zoo, बर्ड हाउसेज, एक्वेरियम एटसेट्रा हैज बीन एस्टेब्लिश फॉर द प्रोटेक्शन ऑफ एनिमल स्पीसीज, ये बनाए गए हैं एनिमल स्पीसीज की। प्लांट्स जो हैं उनके लिए बॉटनिकल गार्डन, सीड बैंक्स, टिश्यू कल्चर फॉर द एनिमल्स दैट इज जू, बर्ड हाउसेज, एक्वेरियम एटसेट्रा आर एस्टेब्लिश फॉर देयर प्रोटेक्शन। एंड यू नो दैट इन ऑल ऑफ दैट द कंडीशंस आर टोटली ह्यूमन कंट्रोल्ड, देयर फूड, their temperature, the humidity, vaccinations, all of these are controlled by humans so that they can protect them. Now, other than these structures, various other structures and methods are adopted for the conservation. For example, the germplasm, that means seed, fruit, polar grains of the plants, spores are also plants, sperms, ovum, that for animals, of endangered species are protected by cryopreservation and slow culture techniques. जो जर्म प्लाज्म है, यानी कि जिनसे एक लिविंग ऑर्गेनिज्म रिप्रोडक्शन करता है, जो उसके रिप्रोडक्शन का रिजल्ट होती है, जो शीड्स हो सकते हैं, फ्रूट हो सकते हैं, पोलन ग्रेन्स होते हैं प्लांट्स में, स्पोर्स भी प्लांट्स में है, स्पर्म्स और ओवम, मेल और फीमेल रिप्रोडक्टिव सेल्स, इनको इंडेंजर्ड स्पीसीज के इन जर्म्स प्लाज्म को क्रायो प्रिजर्वेशन, यानी कि बहुत लो टेम्परेचर पर इनका कंजर्वेशन किया जाता है। इसके अलावा स्लो कल्चर टेक्निक, दैट टेक्निक्स आर यूज, द जीन्स ऑफ द इंडेंजर्ड स्पीसीज आर ऑल्सो प्रिजर्व इन द जीन बैंक्स इन देयर जर्मिनेशन स्टेजेस। इसके अलावा जो इंडेंजर्ड स्पीसीज हैं उनके जीन्स को जीन बैंक्स में जर्मिनेशन स्टेज, यानी कि उनमें कैपेबल होना चाहिए न्यू ऑर्गेनिज्म डेवलप करने की कैपेबिलिटी होनी चाहिए, तो उन कंडीशंस में उनको प्रिजर्व रखा जाता है, ताकि इन फ्यूचर अगर किसी भी रीजन से वो पर्टिकुलर स्पीसीज एलिमिनेट होती है नेचर से, एक्सटिंक्ट हो जाए, तो बाय यूजिंग द शीड्स, फ्रूट, पोलन ग्रेन्स फॉर द प्लांट, sperm ovum from the animals or from the genes, we can again form that particular species. Okay, so that are the ex-situ conservation method. Okay, now after chapter number 19 is finished. Okay, and from the next class I will start the chapter number 17, which is also a theoretical and very easy chapter. Got it? Hope you like it. Thank you.